हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? इन आवर लास्ट क्लास वी स्टार्टेड टू डिस्कस अबाउट द थ्रेट्स टू बायोडाइवर्सिटी और थ्रेट्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इन विच वी स्टडीड दैट इन द नेचर द एलिमिनेशन एंड द फॉर्मेशन ऑफ द डिफरेंट स्पीसीज ऑफ ऑर्गेनिजम्स इज ए नेचुरल इवेंट. दैट मीन्स इन नेचर द फॉर्मेशन and the elimination of different species takes place. And after that we discuss that the rate of the extinction of the species, and then we also discuss the impact of human activities on the elimination of species. That means the threats of biodiversity, in which if we consider the main reasons, then we discussed about the first one, which was habitat loss. Habitat loss, in which we studied that how the impact of habitat loss is going on the existence of the different species. And after that we discuss about the habitat fragmentation, that means the division of the habitat, in which we discuss that the forest is divided into many parts, which is badly affecting the existence of the living organism. And after that we discuss the climatic change on biodiversity, in which we discuss that the global warming, the acid rain. Okay, and after that we also discuss about environmental pollution, in which we studied that the impact of different chemicals and different industrial waste on the biodiversity. After that we discuss about the overexploitation of the natural resources, in which we consider one of the most important question for our exam, that is exploitation of the frog's leg, how badly affect the biodiversity and how it impact on agriculture and the forest, how the population of the insects were increased. Okay, and last topic we discussed about the commercial practices in agriculture and forests are growing particular variety of crops, and also they are rearing particular breeds of animals, which gives more production, and because of that the large amount of the biodiversity is continuously decreasing. And we also discuss that how the monoculture forests are being planted to fulfill the industry demand, which is destroying the plants biodiversity. Okay, now in today's class I am starting the seventh reason, that is invention of foreign species. सिंपल लैंग्वेज में बोले तो जो विदेशी जो फॉरेन स्पीसीज हैं, वो जब किसी पर्टिकुलर एरिया में जब इन्वेंट होती हैं, इंट्रोड्यूस होती हैं, तो उसके कारण से वहाँ की लोकल बायोडाइवर्सिटी पर उसका क्या इम्पैक्ट आता है. गॉट इट? लेट यू स्टार्ट इट. द एग्जिस्टेंस ऑफ लोकल स्पीसीज इज इन डेंजर बाय desirable or undesirable foreign species, and it cause imbalance in the whole ecosystem. Local species का जो existence है वो danger में आ जाता है जब desirable या undesirable way के अंदर foreign species, हो सकता है हम पर्टिकुलरली उसको लेके आए हों, या इट मे बी पॉसिबल किसी भी ट्रांसपोर्टेशन मेथड से या किसी भी अनवांटेड मेथड से वो किसी लोकेलिटी में इंट्रोड्यूस हो गई हो. तो चाहे वो डिजायरेबल मेथड से है, चाहे अनडिजायरेबल हो हमारे लिए, वो लोकल जो स्पीसीज हैं उस पर्टिकुलर एरिया या पर्टिकुलर रीजन में जो पाए जाने वाले जो स्पीसीज हैं, उनको वो काफ़ी बैडली अफेक्ट करता है. गॉट इट? इसके अलावा जो वोल इकोसिस्टम है उस पर्टिकुलर एरिया का, उस वोल इकोसिस्टम पर भी उसका नेगेटिव इम्पैक्ट आता है. फॉर एग्जाम्पल द लेंटाना एंड द हायसिंथस, दैट इज वाटर लिली, वर इम्पोर्टेड फॉर ब्यूटिफिकेशन. जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अपन बात करें तो लेंटाना और जो वाटर लिली है,
इन्हें ब्यूटिफिकेशन के लिए इंपोर्ट किया गया था फॉरेन कंट्रीज से, हम इनको इंडिया के अंदर इंट्रोड्यूस किए थे। ब्रिटिशर्स हैड ब्रॉट लैंटाना टू इंडिया इन 1807 एंड प्लांटेड इन बॉटेनिकल गार्डन ऑफ कैलकटा। जो लैंटाना जो प्लांट है, इसे ब्रिटिशर्स ने 1807 के अंदर वो इंडिया में लेके आए थे, और इसे बॉटनिकल गार्डन कोलकाता, कलकत्ता, कलकत्ता का जो बॉटनिकल गार्डन है वहां पर इसे इम्प्लांट किया गया था। नाउ इट ग्रेजुअली ग्रेजुअली स्प्रेड इन इंडिया एंड हैज बिकम ए थ्रेट फॉर लोकल बायोडायवर्सिटी। धीरे धीरे आज के टाइम पर अगर अपन कंसिडर करें तो ये जो लेंटाना जो प्लांट है, सॉरी, ये वहां से बॉटनिकल गार्डन ऑफ कैलकटा से पूरे इंडिया के अंदर स्प्रेड हो गया, और आज जो हमारी जो लोकल बायोडायवर्सिटी है उसके लिए खतरा बन चुका है, थ्रेट बन चुका है। व्हाई? लैंटाना प्लांट डज नॉट अलाउ द ग्रोथ ऑफ अदर प्लांट्स नियर इट, क्योंकि ये प्लांट जो है वो अपने पास में किसी दूसरे प्लांट को ग्रोथ नहीं करने देता। ये प्लांट सॉरी फॉर दैट, ये प्लांट अपने प्लास पास में किसी दूसरे प्लांट को ग्रो नहीं करने देता। एंड एनिमल डू नॉट ईट इट, और जो एनिमल्स हैं वो भी इसे ईट नहीं करती। तो दैट मीन्स इसका जो नेचुरल जो डिकम्पोजिशन है या नेचुरल इसका जो कंट्रोल जो है वो पॉसिबल नहीं है। मे बी पॉसिबल जहाँ से इसे इम्पोर्ट किया गया वहाँ पर एनिमल्स इसको ईट अप करते हों, बट यहाँ लोकेलिटी के जो एनिमल्स हैं वो इसको ईट नहीं करते, तो इसका कोई नेचुरल ईटर नहीं है, तो उसकी ग्रोथ अनकंट्रोल्ड होगी। गॉट इट? प्लस ये अपने आसपास में किसी और प्लांट को ग्रोथ नहीं करने दे रहा, विच इज ए वेरी सीरियस प्रॉब्लम फॉर आवर बायोडायवर्सिटी, जो हमारी बायोडायवर्सिटी के लिए बहुत सीरियस प्रॉब्लम है। गॉट इट? सिमिलरली हैसिंथ वॉज इंपोर्टेड फ्रॉम ब्राजील ड्यू टू इट्स ब्यूटिफुल पर्पल फ्लावर। जो हाइसिंथ है या जिसको वाटर लिली बोलते हैं, ये ब्राजील से इम्पोर्ट किया गया था, इसको ब्राजील से इम्पोर्ट किया गया था, और इसके जो फ्लावर्स है पर्टिकुलर ब्यूटिफुल पर्पल कलर के, तो इसके ब्यूटिफिकेशन के लिए इसे इम्पोर्ट किया गया था। बट नाउ इट हैज स्प्रेड इन वाटर बॉडीज ऑफ इंडिया, लेकिन आज ये हमारे जो वाटर बॉडीज हैं, रिवर्स हैं, पॉन्ड्स हैं, उनके अंदर ये फैल चुका है। ऑलमोस्ट जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है उसके सभी वाटर बॉडीज के अंदर इसका स्प्रेडिंग हो चुकी है। इट प्रिवेंट इसकी जो लीव्स जो है, इसका जो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ है उसके बाद में इसकी जो लीव्स है, इट प्रिवेंट द सनरेज, ये सनरेज को प्रिवेंट करता है सनलाइट को वाटर बॉडीज के अंदर, जो इनसाइड जो या जो अपन बोल सकते हैं बिनेथ, नीचे गहराई में, उसको जाने नहीं देता। एज अ रिजल्ट द एक्वेटिक प्लांट एंड एनिमल्स गेट डिस्ट्रॉयड, जिसके कारण से जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं जिन जो सनलाइट्स वगैरह पे डिपेंड करते हैं, दे आर द प्रोड्यूसर इन एक्वेटिक सिस्टम बिकॉज दे कैप्चर द सनलाइट एंड कन्वर्ट इन टू द फूड एनर्जी, एंड दिस फूड एनर्जी इज नाउ अवेलेबल फॉर द एक्वेटिक एनिमल्स, फॉर द फर्स्टली फॉर द फाइटो प्लैंक्टॉन, जू प्लैंक्टॉन्स, एंड देन स्मॉल फिशेज, देन लार्ज फिशेज, एंड देन द बिग ईटर्स। ओके, सो इफ इट इज प्रिवेंटिंग द सनलाइट देन इट विल बी बैडली अफेक्टिंग द एक्वेटिक प्लांट्स, एंड इफ द एक्वेटिक प्लांट्स आर बैडली अफेक्टिंग देन श्योरली दिस इम्पैक्ट विल पास ऑन एनिमल्स ऑल्सो। ओके, ये सनलाइट रेज को प्रिवेंट करने के कारण से एक्वेटिक प्लांट्स के ऊपर बैडली इफेक्ट आता है, और एक्वेटिक प्लांट्स के ऊपर अगर बैडली इफेक्ट आएगा तो जो एनिमल्स, एक्वेटिक एनिमल्स जो उस पर प्लांट्स पर डिपेंडेंट हैं, उन पर भी नेगेटिव इंपैक्ट आता है। दैट मीन्स दे आर डिस्ट्रॉयड, वो डिस्ट्रॉयड हो रही हैं। ओके, क्लियर? तो ये वाटर लिली के कारण जो एक्वेटिक जो लोकल प्लांट्स है उस पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट आता है।
कांग्रेस ग्रास या जिसको कैरेट ग्रास, गाजर घास भी बोला जाता है लोकल लैंग्वेज में, पैराथियम कम टू इंडिया अलॉन्ग विद द इम्पोर्टेड वीट फ्रॉम द अमेरिका इन 1950s. 1950s के टाइम पर, इंडिया जस्ट फ्रीडम के बाद में, जैसे इंडिया फ्रीडम हुआ था 1950s के टाइम में, एक काफी एडवर्स कंडीशन एग्रीकल्चर में हमने फेस की थी. तो उस टाइम पर हमने अमेरिका से जो वीट है, गेहूं जो है, उसको इंपोर्ट किया था. तो उस इंपोर्ट के साथ, उस वीट के साथ, अनडिजायरेबल वे के अंदर जो पैराथीनियम जो है, दैट इज कांग्रेस ग्रास, वो हमें इंपोर्ट हो गई थी. इट इज वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस वीड ऑफ द वर्ल्ड. ये वर्ल्ड के जितने भी वीड्स हैं, वर्ल्ड के जितने भी वीड्स प्लांट हैं, उन वीड्स प्लांट्स में सबसे ज्यादा खतरनाक है. इट इज नॉट कंज्यूम्ड बाय एनिमल्स ऑल्सो. इसको इवन एनिमल्स भी ईट अप नहीं करती. दिस प्लांट कंटेन वेरियस केमिकल्स दैट कॉज एलर्जीज. क्योंकि इस प्लांट में बहुत सारे केमिकल्स हैं, इट हैज वेरियस केमिकल्स जो कि हमारी बॉडी में एलर्जीज क्रिएट करते हैं, हमारे का मीन्स एनिमल्स की बॉडी में. तो डेफिनेटली एनिमल्स उसको ईट अप नहीं करेंगे. दिस ग्रास बिकम ए थ्रेट टू आवर लोकल बायोडाइवर्सिटी. इसलिए ग्रास जो है, अब इसको कोई ईट करने वाला नहीं है, तो इसकी स्प्रेडिंग, इसका डिस्ट्रीब्यूशन बहुत तेजी के साथ बढ़ेगा. रिजल्ट, हमारे जो लोकल जो बायोडाइवर्सिटी है भाई, अगर ये फॉरेस्ट के अंदर ग्रो कर रहा है, तो ये किसी ना किसी प्लांट की ग्रोथ होने वाले स्पेस को ऑक्यूपाई करेगा भाई. या तो ग्रास उग सकती है, या वहां पे कोई प्लांट्स और अदर प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं. तो अगर ये ग्रो कर रहा है, तो डेफिनेटली जो अदर प्लांट्स हैं जो वहां पर ग्रो करना चाहिए था, उसके ऊपर उसका नेगेटिव इंपैक्ट आएगा. गॉट इट? अगर एक और एग्जांपल अपन कंसिडर करें, सम डियर वर इंट्रोड्यूस्ड इन अंडमान एंड निकोबार आइलैंड ऑलमोस्ट 50 ईयर्स अगो विदाउट कीपिंग इट इन द माइंड दैट देयर वॉज नो नेचुरल कंज्यूमर ऑफ द डियर्स. एक जो इंडिया में अपन एक एक्सपेरिमेंट हुआ था, एक्सपेरिमेंट ही बोल सकते हैं इसको, अंडमान निकोबार के अंदर आज से तकरीबन 50 ईयर्स अगो डियर्स को वहां पर इंट्रोड्यूस किया गया था. अंडमान निकोबार आइलैंड पे डियर्स नहीं है, डियर्स नहीं थी, तो वहां पर डियर्स को इंट्रोड्यूस किया गया विदाउट थिंकिंग, ये माइंड में बगैर रखे कि वहां पर उनका कोई भी नेचुरल ईटर या कंज्यूमर नहीं है. क्योंकि डियर्स के जो कंज्यूमर या ईटर्स की अपन बात करें, तो जो लार्ज कार्निवोरस एनिमल्स हैं, टाइगर, लॉयन या उसी टाइप में जैकाल वगैरह, या जो वाइल्ड डॉग्स हैं, वो नन ऑफ देम आर प्रेजेंट इन अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड. वहां उन आइसलैंड पर ऐसे कोई भी इनके नेचुरल कंज्यूमर्स नहीं है. इट रिजल्टेड शार्प इंक्रीज इन द पॉपुलेशन ऑफ द डियर्स. तो वहां पर इनके कोई भी नेचुरल ईटर्स ना होने के कारण से इनकी पॉपुलेशन में बहुत शार्प इंक्रीज हुआ. ओके, दे कंज्यूम्ड द लोकल प्लांट एट हाई रेट एंड देन टर्न टूवर्ड द एग्रीकल्चर फील्ड्स. तो जैसे जैसे इनकी पॉपुलेशन बढ़ी, उनका जो कंजप्शन है वो फास्ट हुआ. इसलिए वहां के जो फॉरेस्ट के जो लोकल प्लांट्स हैं, वहां जो फॉरेस्ट में जो प्लांट्स हैं, उनको उन्होंने पूरी तरह से कंज्यूम कर दिया, उनको उन्होंने कंज्यूम कर दिया. उसके बाद जो वहां पर जो लोकल जो फील्ड्स हैं, फार्म हाउसेस जो हैं, एग्रीकल्चर फील्ड जहाँ पर एग्रीकल्चर वर्कआउट किया जाता है, उसकी तरफ वो मूव कर गए. तो रिजल्ट, वहाँ के जो एग्रीकल्चर जो है, उस पर भी इसका नेगेटिव इम्पैक्ट आना लगा. गॉट इट? दीज एग्जाम्पल्स क्लियर दैट इंटरफेरेंस इन नेचर आर नॉट अफेक्ट्स लोकल इकोसिस्टम बट ऑल्सो डिस्टर्ब सोशियल एंड इकोनॉमिकल सिस्टम ऑल्सो. ये जो एग्जाम्पल्स ये क्लियर कर देते हैं कि नेचर में या जो इकोसिस्टम है, उसमें जो हमारा इंटरफेरेंस है कि हमने एक पर्टिकुलर स्पीसीज को किसी दूसरे पर्टिकुलर एरिया में ट्रांसफर कर दिया विदाउट कंसिडरिंग द इम्पैक्ट ऑफ दैट ट्रांसलोकेशन. एक पर्टिकुलर स्पीसीज को दूसरे एरिया में ट्रांसफर कर दिया बगैर ये सोचे समझे कि उसका क्या इम्पैक्ट होगा. उसके कारण से जो लोकल सिस्टम्स हैं, ना केवल वो अफेक्ट हुए, उसके साथ साथ जो हमारे सोशल्स सोशल और जो इकोनॉमिकल सिस्टम्स हैं, दीज आर ऑल्सो बैडली अफेक्टेड.
वो भी बैडली अफेक्ट हुए, उनके ऊपर भी इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स आए। जैसे अभी अभी अपन ने कंसिडर किया था डियर का एग्जाम्पल, लोकल सिस्टम्स पर ही आया, प्लस एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के ऊपर उसका नेगेटिव इम्पैक्ट आने से इकोनॉमी पर इफेक्ट पड़ेगा, प्लस वहाँ जो लोकल पीपल हैं उनपे और जो डियर से उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुए, उनका शिकार वगैरह किया गया, तो जो हमारे सोशल सिस्टम्स हैं उन पर भी इसका नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। गॉट इट? एट्थ है सुपरस्टिशियन एंड इग्नोरेंस, अंधविश्वास और इग्नोरेंस, अज्ञानता बोल सकते हैं अपन इसको। सुपरस्टिशियन एंड सुपरस्टिशंस एंड इग्नोरेंस ऑफ द पीपल ऑल्सो बिकम ए रीजन ऑफ द थ्रेट और डिस्ट्रक्शन ऑफ बायोडाइवर्सिटी। हमारे जो सुपरस्टिशंस हैं, अंधविश्वास हैं, या जो हमारे इग्नोरेंस हैं वो लोगों की, वो भी बायोडाइवर्सिटी के लिए एक खतरा बन जाते हैं या उसके डिस्ट्रक्शन का एक रीजन ये क्रिएट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ड्यू टू मिसलीडिंग कॉन्सेप्ट ऑफ अंडरस्टैंडिंग ह्यूमन लैंग्वेज, द गागरोनी पैरट दैट इज सिटुकुला यूपेटीरिया वर कैश्ड इन लार्ज नंबर्स। एक मिसलीडिंग कॉन्सेप्ट, एक गलत थिंकिंग हम क्रिएट होने के कारण से, जो रॉन्ग थिंकिंग जो थी, कॉन्सेप्ट जो था वो ये था कि जो गागरोनी पैरेट्स है वो ह्यूमन लैंग्वेज अंडरस्टैंड करते हैं, दे कैन अंडरस्टैंड द ह्यूमन लैंग्वेज। तो ये जो एक नेगेटिव जो दिमाग में जो क्रिएट हुआ उसके कारण से काफी ज्यादा जो गागरोनी पैरेट्स हैं वो कैच किए गए, जिसका रिजल्ट दे गागरोनी पैरेट्स आर नाउ ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट। आज दुनिया में खत्म होने की कगार पर पहुंच चुके हैं, ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, कुछ बहुत गिने चुने बचे हैं। गॉट इट? तो दैट इज, अब ये एक तरीके से हमारा इग्नोर, एक तरीके से जो हमारा मिसलीडिंग कॉन्सेप्ट है जो एक तरीके से सुपरस्टिशन या इग्नोरेंस की कैटेगरी में आ गया। सिमिलरली द बर्ड गोडावन और द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, गोडावन और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, गॉट इट? एरिडिटो सॉरी आर्डियोटिस निग्रिसेप्स, जो उसका बॉटनिकल नेम है, सॉरी बायोलॉजिकल नेम है, इज बीइंग कंसिडर्ड एज सेक्स इनहेंसर। जो गोडावन बर्ड जो है, या जिसको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बोलते हैं, उसे एक सेक्स इनहेंसर यानी कि सेक्स पावर बढ़ाने का एक मटेरियल के तौर पर इसको मिसलीड या एक रॉन्ग कॉन्सेप्ट ह्यूमन बीइंग के माइंड में सेट हुआ। जो लोकलिटी जो है उसमें ये माना जाता है कि इस बर्ड्स का मीट जो ईट करते हैं उनमें सेक्स पावर बढ़ती है, हालांकि मिसलीडिंग कॉन्सेप्ट है, कोई ये ट्रू नहीं है। सो दे आर हंटेड इन लार्ज नंबर्स एंड नाउ फेसिंग ए रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन। तो ये जो एक इग्नोरेंस जो था, या जो हमारा सॉरी एक जो हमारा सुपरस्टिशन था, उसके कारण से ये बहुत लार्ज नंबर में हंट हुई, इनकी बहुत लार्ज नंबर में इनको मारा गया, एंड नाउ फेसिंग ए रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन। और आज ये जो है रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन यानी कि लुप्त होने का खतरा महसूस कर रहे हैं। इफ यू रीडिंग द न्यूज़पेपर देन वन थिंग आई एम जस्ट सिंपली लेफ्टिंग द टॉपिक, एंड वन ऑफ द हेडिंग ऑफ आवर न्यूज पेपर आई वॉन्ट टू डिस्कस विथ यू अबाउट विच इज रिलेटेड विद द गोडावन। अप्रोक्सीमेटली आई थिंक 5 or 6 month, और मे बी याद है 5 or 6 month एगो, देयर वॉज ए न्यूज इन आवर देयर वॉज ए न्यूज इन पेपर विच वॉज गुड, देयर आर इंक्रीज 4 members इन गोडाउन फैमिली। मतलब हमारे न्यूज़पेपर में एक बड़ी न्यूज थी ये कि गोडावन फैमिली में 4 member बढ़े, मतलब 4 गोडावन बर्ड्स का बढ़ना भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात हो गई। तो यू कैन जस्ट इमेजिन बाय दिस न्यूज दैट हाउ मच डिस्ट्रक्शन इज डन बाय अस इन दिस गोडावन बर्ड, अबाउट द गोडावन गोडावन बर्ड्स।
इस न्यूज से आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि हमने गोडाउन, जो गोडाउन बर्ड्स हैं उनको कितना ज्यादा डैमेज हम कर चुके हैं कि उनकी 4 मेंबर्स का बढ़ना भी एक न्यूज़पेपर की हेडिंग बनता है। गॉट इट? इसी तरह से एक और जो मिसकॉन्सेप्ट है उसकी बात करें, सिमिलरली इन द रूरल एरियाज ऑफ राजस्थान इट इज अ कॉन्सेप्शन दैट द ब्रीथ ऑफ मॉनिटर लिजार्ड इज पॉइजनस। जो राजस्थान के रूरल एरियाज हैं उनके अंदर एक मिसकॉन्सेप्शन है, यानी कि गलत धारणा है कि जो मॉनिटर लिजार्ड, जिसको लोकल लैंग्वेज में अपन गोयरा बोलते हैं, आई एम यूजिंग द मारवाड़ी वर्ड सो यू कैन अंडरस्टैंड मच बेटर, दैट इज गोयरा, गोयरा। ओके, नाउ आई थिंक द स्टूडेंट्स ऑफ विच बिलोंग्स टू द रूरल एरियाज, आई थिंक नाउ यू अंडरस्टैंड दैट छिपकली से थोड़ा बड़ा होता है कि एनिमल है। इसके लिए मिसकॉन्सेप्ट है कि इसकी जो ब्रीथ होती है वो पॉइजनस है, यानी कि इसकी ब्रीथ के अंदर पॉइजन यहां पर क्रिएट होता है। सो द विलेजर्स ट्राई टू किल इट ऑन द वेरी साइट। इसीलिए जो विलेजर्स हैं, जो गांव के जो लोग हैं, वो इसे देखते ही मारने की ट्राई करते हैं, जबकि ये है क्या है, दैट इज ए जस्ट मिसकॉन्सेप्शन। वन थिंग लेट मी क्लियर यू, इन द लिजार्ड फैमिली ओनली फ्यू लिजार्ड्स हैव पॉइजन एंड मोस्ट ऑफ द लिजार्ड्स आर नॉन पॉइजनस, बट देर इज अ मिसकॉन्सेप्शन और मिसलीडिंग कॉन्सेप्ट इन आवर माइंड दैट द लिजार्ड्स आर पॉइजनस। या दे आर मीट, दैट मीन्स दे आर बॉडी प्रोटीन, सम टाइम वेन लिजार्ड फॉल इन आवर फूड, कुक्ड विद आवर फूड, देन इट बिकम ए रीजन ऑफ फूड पॉइजन बिकॉज द composition of that protein is totally different from the food protein which we are consuming. So because of that it sometimes becomes a reason of that type of poison nature we can understand, but a lizard can bite a person and that can cause death, it is totally unacceptable because lizards do not have teeth also. Okay, now our last topic of the chapter, that is conservation of biodiversity. In the starting of this, before the 2 or 3 days, I said that there are 3 important questions, which we can consider that they are 4 numbers question, which was importance of biodiversity, we discussed. Second, the threats of biodiversity, we just completed. And now third, that is conservation of बायोडाइवर्सिटी। नाउ लेट वी स्टार्ट इट। तीसरा जो टॉपिक है दैट वो है कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी। ओके, फॉर बैलेंस एंड प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ बायोस्फीयर एंड इकोसिस्टम देयर इज अ नीड ऑफ बायोडाइवर्सिटी। हमारे इकोसिस्टम की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए, हमारे इकोसिस्टम की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए बायोस्फीयर की भी बायोडायवर्सिटी का होना जरूरी है, क्योंकि जितना रिच बायोडायवर्सिटी होगा बायोस्फीयर में या इकोसिस्टम में, वर्किंग उतनी ही ज्यादा स्मूथ होगी, बिकॉज वहां पर जो स्पीसीज के बीच में जो टेंशन है, फूड रिलेशनशिप्स हैं, वो उतने ही स्मूथ होंगे। तो उसका रीजन ये रहेगा, उसके रीजन से हमारे जो बायोस्फीयर या जो इकोसिस्टम्स हैं उनकी वर्किंग प्रॉपरली या एक प्रॉपर वे के अंदर वो परफॉर्म होगी। बट ड्यू टू ह्यूमन एक्टिविटीज द बायोडाइवर्सिटी इज कंटिन्यूसली डिस्ट्रॉइंग और डिक्रीजिंग, दैट इज और, इट इज और। ओके, लेकिन ह्यूमंस एक्टिविटीज के कारण से जो बायोडाइवर्सिटी जो है वो कंटिन्यूसली डिस्ट्रॉइंग हो रही है या कंटिन्यूसली डिक्रीज हो रही है, द रीजंस वी ऑलरेडी डिस्कस्ड। ओके, ए नंबर ऑफ एफर्ट्स आर बीइंग मेड एट इंटरनेशनल, नेशनल एंड लोकल लेवल्स टू प्रोटेक्ट द बायोडायवर्सिटी एंड इंडेंजर्ड स्पीसीज। इसीलिए बायोडायवर्सिटी को और जो इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं उनको कंजर्व करने के, प्रोटेक्शन देने के नेशनल, इंटरनेशनल और लोकल लेवल्स पर बहुत सारे
अटेम्प्ट्स किए जा रहे हैं या बहुत सारे एफर्ट्स ट्राई की जा रही है. गॉट इट? नाउ लेट स्टार्ट द फर्स्ट वन, दैट इज इंटरनेशनल एफर्ट्स. द क्वेश्चंस, इफ वी कंसिडर द सब क्वेश्चंस ऑफ दैट मेन टॉपिक, देन द पेपर सेटर कैन आस्क ए डायरेक्ट क्वेश्चन दैट राइट द इंटरनेशनल एफर्ट्स ऑन बायोडायवर्सिटी. पेपर सेटर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि इंटरनेशनल जो एफर्ट्स हैं बायोडायवर्सिटी कंजर्वेशन की वो बताए. गॉट इट? इन व्यूज ऑफ कंटिन्यूस लॉस ऑफ बायोडायवर्सिटी एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड IUCN वाज फॉर्म्ड इन 1968. बायोडायवर्सिटी का कंटिन्यूस जो लॉस हो रहा था उसको देखते हुए एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जिसको अपन बोलते हैं IUCN, वो एस्टेब्लिश किया गया या वो बनाया गया 1968 के अंदर. अब है क्या ये IUCN? वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द IUCN एंड इट्स क्लासिफिकेशन इन आवर चैप्टर नंबर 12, बट द सेम टॉपिक इज हियर ऑल्सो. ओके, सो आई एम स्टार्टिंग हियर. अपन ने 12th लेसन में IUCN की पूरा क्लासिफिकेशन वगैरह पढ़ चुके हैं, वो सेम टॉपिक यहाँ पर है वापस से. तो वापस इसको स्टार्ट करते हैं. IUCN, द कंप्लीट नेम इज इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर. आई इंटरनेशनल यूनियन, सी कंजर्वेशन एंड नेचर. फॉर एंड ऑफ दीज आर जस्ट कंजर्केटिव विच आर कनेक्टिंग दीज वर्ड, सो दैट आर इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर इज एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन विच वॉज फॉर्म्ड इन 1968. देयर इज ए, आई थिंक 68, सॉरी नॉट 48, सॉरी फॉर दैट. IUCN एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसे 1968 के अंदर उसे फॉर्म किया गया था. इट इज अ पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशन. ये यूनाइटेड नेशन का एक पार्ट है, या अपन बोल सकते हैं इट वर्क अंडर द यूनाइटेड नेशन. इट इज ऑक्यूपाइज बाय यूनाइटेड नेशन. ओके, एंड मेनली वर्क फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडायवर्सिटी एंड नेचर, जो कि मेनली वर्क करता है बायोडायवर्सिटी और नेचर के कंजर्वेशन के लिए. व्हाट इट? क्लियर? व्हाट इट और नॉट? आई एम अगेन रिपीटिंग द वन ऑफ द इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विच कैन आस्क इन एग्जाम, दैट इज व्हाट इज IUCN. एग्जाम के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट इज IUCN, वन मार्क के अंदर क्वेश्चन पूछा जा सकता है. तो वी हैव टू राइट द कंप्लीट फॉर्म, फुल फॉर्म ऑफ दैट, एंड वी ऑल्सो हैव टू इंडिकेट दैट इट इज ए पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशन. हमें इसका पूरा नाम लिखना पड़ेगा जो क्या है, इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, एंड वी ऑल्सो हैव टू इंडिकेट दैट इट इज ए पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशन. ये भी बताना चाहिए कि ये पार्ट किसका है, यूनाइटेड नेशन का. गॉट इट? तो ये 1688 बना था, इसका मेन पर्पज क्या था, कंजर्वेशन ऑफ बायोडायवर्सिटी एंड नेचर. बायोडायवर्सिटी और नेचर का कंजर्वेशन करना इसका मेन वर्क था. ओके, आफ्टर एन एक्सटेंसिव वर्ल्ड वाइड स्टडी 1968 to 1972, फोर इयर्स, एक वर्ल्ड वाइड स्टडी बायोडायवर्सिटी की, वर्ल्ड वाइड स्टडी करने के बाद, एक्सटेंसिव मतलब पूरा डिटेल्ड स्टडी करने के बाद फोर इयर्स की, ऑन प्लांट एंड एनिमल्स IUCN published a book called Red Data Book. IUCN ने एक बुक को पब्लिश किया जिसको बोला जाता है Red Data Book. This is also a very important question for our exam. What is Red Data Book? So we have to start the answer from here. After an extensive worldwide studies of 4 years on plant and animals, IUCN published a book called Red Data Book. एक तो आंसर ये बनता है. इसके अलावा This book enlisted the disappearing species, their habitat and their present number. ये book जो है आज के टाइम में वर्ल्ड से जो disappearing जो species हैं, जो खत्म हो रही हैं, उन species को उनके habitats कहाँ रहते हैं, क्या है, और उनके numbers, आज वो वर्ल्ड में कितने numbers हैं, उनके number figures
इन सबको इनलिस्ट करती है, इन सबको बोल सकते हैं अपन लिस्ट के अंदर इसको फॉर्मेशन करती है। तो ये भी अपन आंसर दे सकते हैं रेड डाटा बुक का, दैट इज इट इज अ बुक विच इनलिस्ट द डिसअपीयरिंग स्पीसीज देयर हैबिटेट एंड देयर प्रेजेंट नंबर। तो रेड डाटा बुक को अपन दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। तो यहां से मतलब जो इसका ऑर्गेनाइजेशन जो है इसने क्या किया, क्या है इसमें ये, और दूसरा ये वर्कआउट क्या कर रहे हैं। तो ये दोनों आंसर अपन यहाँ पे दे सकते हैं रेड डाटा बुक के क्या है। या तो अपन लिख सकते हैं आफ्टर द एक्सटेंसिव वर्ल्ड वाइड स्टडीज द IUCN पब्लिश्ड ए बुक कॉल्ड रेड डाटा बुक, या अपन लिख सकते हैं दिस बुक इनलिस्ट द डिसअपीयरिंग स्पीसीज देयर हैबिटेट एंड देयर प्रेजेंट नंबर। गॉट इट? After that, IUCN has divided the organism of the world into 5 categories, which was extinct, endangered, vulnerable, rare, and insufficiently known species. We already discussed about that, but in next class, we will again discuss about it. Okay? I think, hope you like it and enjoyed the class. Thank you.